गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स, टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट वोल्टेज स्टेबिलाइजर्स। नाउ डेज लो वोल्टेज इज वेरी क्रिटिकल इन द रूरल एरिया। द वोल्टेज इज नॉट इन प्रॉपर कंडीशन, ऑलवेज द वोल्टेज इन लो। सो various people family depends on stabilizers and they stabilized their voltage. So what is the purpose of stabilizer? What types of work done by the stabilizer? How it is very popular? Everywhere you can see stabilizer is need. When you install a air condition, then they are also used a stabilizer. So today we discussed about introduction to voltage stabilizer and need for stabilizers. Then so on. So introduction to voltage stabilizer. A voltage stabilizer stabilizes voltage. Its prime duty is to stabilize what? To stabilize the voltage. Its prime duty or its motto to maintain the voltage, output voltage. A voltage stabilizer stabilizes voltage. So main AC voltage is the input to the voltage stabilizer, and nearly constant voltage of 220 volts is the output from the voltage stabilizer. So here voltage stabilizer want to maintain the voltage to a range that is approximately constant, that is average 220 volts. Wherever its input voltage is whatever, input voltage is whatever, but the output voltage should be constant, approximately constant, or that is average 220 volt. So students, the motto of voltage stabilizer is to maintain the voltage at average 220 volt output. Then a voltage stabilizer sends the input voltage. It sends the input voltage and compares whether the input voltage is equal to the desired voltage of 220 volts or not. It compares whether the input voltage is how much. It compares then which amount of it should stabilize it, decide. The voltage stabilizer sends the input voltage, how much is it, then it decide how to maintain or which coil to be supplied, then output should be 220 volt. According to that, it maintain 220 volt. A voltage stabilizer stabilizes voltage. That is its prime duty. Voltage stabilizer
stabilizes means it can increase the voltage or it can decrease the voltage. Voltage stabilizer stabilizes voltage means it can increase the voltage if the input voltage is low. If input voltage is very high, then it also decrease the voltage. And it's a main AC voltage is the input voltage, and it stabilize and nearly constant, approximately constant voltage of 220 volt. That is average voltage, average 220 volt. It's a output voltage, so that it can maintain nearly constant of the output of the voltage stabilizer. That is a 220 volt. ताले बुझी पार लो जे voltage stabilizer रो काम होउची कोन जो voltage stabilizer कथा कहउचे ये voltage stabilizer रो काम होउची voltage को stabilize करिवो voltage जदि low रे अछि ताको high करिवो high रे थिले low को आनिवो एवं हमर ये मतलब होउचे बा voltage stabilizer रो aim होउचे जे वोल्टेज को हमें नियरली कांस्टेंट मेंटेन करिवा वोल्टेज को हमें नियरली कांस्टेंट मेंटेन करिवा एटा होचे हमरो एम तो मेन इनपुट जहां भी हेई पारे मेन इनपुट तारो जहां भी हेई पारे किंतु यार आउटपुट नियरली कांस्टेंट रहइबो नियरली कांस्टेंट वोल्टेज दैट इज 220 वोल्ट एटा तार आउटपुट एयर रहइबो ए वोल्टेज स्टेबलाइजर सेंस द इनपुट वोल्टेज वोल्टेज स्टेबलाइजर कोन करइबो सेंस करइबो इनपुट वोल्टेज केते अछि वोल्टेज स्टेबलाइजर सेंस द इनपुट वोल्टेज एंड कंपेयर्स इनपुट वोल्टेज को सेंस करइबो एवं केते इनपुट वोल्टेज अछि त कंपेयर करइबो जे केते को रेंज रे आसुची हैले जो रेंज रे आसुची से हिसाब रे से हमर जो ट्रांसफार्मर अछि स्टेबलाइजर भितरे ट्रांसफार्मर थाए सेडा होची ऑटो ट्रांसफार्मर जोडा के सेल्फ इंडक्शन रे काम करे ऑटो ट्रांसफार्मर सो ऑटो ट्रांसफार्मर रो को टैपिंग रे ऑटो ट्रांसफार्मर रे नंबर ऑफ टैपिंग थाए से टैपिंग को टैपिंग रे करंट थ्रो करिवो जहां फल रे कि हमको आउटपुट 220 वोल्ट मिलिवो सही हिसाब रे से डिसाइड करिवो बुझियला को रेंज रे करंट वोल्टेज इनपुट आसुथिले से को टैपिंग को करंट दबो सेटा से डिसाइड करिक तर देबा ता ऑलरेडी सेट हेतिवो ऑलरेडी सेट हेतिवो एतिकि रो एतिकि वोल्टेज भितरे थिले आकु ऑन करिवो एतिकि रो एतिकि वोल्टेज भितरे थिले आकु ऑन करिवो सो दैट हमरो इनपुट वोल्टेज जहां भी हो से आउटपुट वोल्टेज तक 220 रे मेंटेन करिवो बुझेला तनो से कंपेयर करिवो एवं तो कंपेयर करके देखिबो जे इनपुट वोल्टेज आ आउटपुट वोल्टेज भीतर डिफरेंस कोन रहउची से हिसाब रे हमको स्टेबलाइज करियो को पडिवो हमर डिजायर्ड वोल्टेज होउची 220 वोल्ट ठीक अछि ये होउची वोल्टेज स्टेबलाइजर तागो को देखिया नीड फॉर स्टेबलाइजर स्टेबलाइजर रो कोन नीड रहिचे स्टेबलाइजर काहे के हमें दरकार करिबा स्टेबलाइजर को जगह रे लागुचे कोन असुविधा हेबारो स्टेबलाइजर हमें यूज करूचे इस्ट ए जिंस प्राय समस्त जानि चंती काहे के ना ए जो प्रॉब्लम एडा सोशल प्रॉब्लम हला नॉट ए पर्टिकुलर प्रॉब्लम ए प्रॉब्लम होची सोशल प्रॉब्लम तनो ए स्टेबलाइजर प्राय समस्त में घरे दरकार हुए हला पावर प्लांट्स मे प्रोड्यूस गुड क्वालिटी ऑफ इलेक्ट्रिसिटी पावर प्लांट बहुत भलो क्वालिटी रो बहुत भलो वोल्टेज प्रोड्यूस करूची नो डाउट इतरे कोनोसी डाउट नाही
पावर प्लांट रे बहुत भलो क्वालिटी रो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होची वोल्टेज भलो रहउची सब के जे ठीक रहउची बट व्हाट वी रिसीव एट योर वॉल आउटलेट इज नॉट सच क्वालिटी पावर हमें जहां घर पाखरे ताको रिसीव करूचे फ्रॉम द जनरेटिंग स्टेशन टू आवर हाउस टू आवर होम इट मे बी डिफर से डिफर निश्चित करिवो जे हमें आम घर पाखरे केते वोल्टेज पाउचे बुझे लगे नहीं डिफर करिवो पावर प्लांट रे जनरेट होतवा वोल्टेज टू नेगे आम घरे यूज करतवा वोल्टेज डिफर करिवो तार क्वालिटी डिफर करिवो काहे कि ना मेनी स्टेप्स इन बिटवीन दैट बहुत उड़ा स्टेप्स ता भितरे रहउचे पावर प्लांट रे स्टेप अप करा होची स्टेप अप करे ट्रांसमिशन हे के से गोडे आसुची ट्रांसमिशन सबस्टेशन को सबस्टेशन रे पुणी ताको माने स्टेप स्टेप अप करा होची स्टेप अप करा हला परे से पुणी आ गोटे डिस्ट्रीब्यूशन सेंटर को जाउची डिस्ट्रीब्यूशन सबस्टेशन को जाउची सेठी पुणी डिस्ट्रीब्यूशन हवा पई स्टेप डाउन होची गोटे स्टेप रे पुणी सेठू किछि जगह गला परे पुणी आ गोटे डिस्ट्रीब्यूशन सबस्टेशन आसुची से जगह रे पुणी आउरी थरे स्टेप डाउन करा होची पुणी विभिन्न एरिया को ताको डिस्ट्रीब्यूट करा होची एमते विभिन्न स्टेप्स तापर आम गाँ पाखरे आसी पहुंचिबो सेठी पुणी आउ थरे स्टेप डाउन हबो आउ थरे स्टेप डाउन हे के आम घर को आसुची तो ये जो डिफरेंट स्टेप्स रहुचे डिफरेंट स्टेजेस रहुचे तारे भितरे तार क्वालिटी धीरे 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 कमी कमी आसी थाए हाँ तेणु करी पावर क्वालिटी समान रोहे नाही आम घर पाखरे एवं पावर आम प्लांट रे जदी कंपैरिजन करिवा ताले समान आसीबो नाही बिकॉज़ द अपस्ट्रीम यूजर्स इंजेक्ट्स ऑल काइंड्स ऑफ नॉइज डिस्टरबेंसेस इनटू द पावर लाइन सो नंबर ऑफ पावर प्रॉब्लम विल रिजल्ट अपस्ट्रीम यूजर्स बिकॉज़ ऑफ द अपस्ट्रीम यूजर्स इंजेक्ट ऑल काइंड ऑफ नॉइज देखो ये जो पावर हमरो पावर प्लांट रे जनरेट हैला से पावर प्लांट रो पावर विभिन्न जगह रे लागू छी विभिन्न फैक्ट्री नौ जंदी विभिन्न इंडस्ट्री वाला नौ जंदी विभिन्न लोको ताको यूज कर जंदी छोटो बड़ो फैक्ट्री टू नै के बड़ो बड़ो सब विभिन्न प्रकार फैक्ट्री तो फैक्ट्री गुड़ी करे तांकर लोड समस्त समान न थाए लोड अलग अलग थाए कहार इंडक्टिव लोड रहउतिबो कहार रेजिस्टिव लोड रहउतिबो कहार कैपेसिटिव लोड रहउतिबो तो से माने विभिन्न प्रकार नॉइज सा भितरे इंजेक्ट करंती नॉइज ऑल काइंड ऑफ नॉइज नॉइज मींस हमें जदि कहिबा एठी गोटे फैक्ट्री चालू छी फैक्ट्री रे बहुत उड़ाए मोटर अच्छी ट्रांसफार्मर अच्छी किसी जगह मन कर खाली ट्रांसफार्मर तर थी ट्रांसफार्मर रे विभिन्न प्रकार काम सब हो तो सीए कौन कर दैट इज ए इंडक्टिव लोड सो इंडक्टिव लोड जो दिया हला से इंडक्टिव लोड पावर फैक्टर को कौन कर लो कर लो करने द्वारा पोअर पावर फैक्टर से मान डेवलप हम और सीटा लाइन रे फ्लो हम तो ये गोटे प्रकार नॉइज कोडी कैपेसिटिव लोड रहुचि सेठी कैपेसिटिव नॉइज माने अपस्ट्रीम रे माने डिस्ट्रीब्यूशन लाइन को पळे आसीबो एंती विभिन्न प्रकार डिस्टरबेंसेस इनटू द पावर लाइन को विभिन्न प्रकार डिस्टरबेंसेस से माने क्रिएट करंती सो नंबर ऑफ पावर प्रॉब्लम विल रिजल्ट्स नंबर ऑफ पावर प्रॉब्लम्स द प्रॉब्लम्स कोन रहुचि हमें देखिबा प्रॉब्लम्स कोन रहुचि एडी नंबर ऑफ पावर प्रॉब्लम्स जो हम कहे कौन प्रॉब्लम्स रहुची गोटे हूँ ब्लैकआउट्स ब्रोनआउट्स सर्जेस नॉइज स्पाइक्स ये टाइप विभिन्न प्रकार नॉइज आम पाचे जोटा कि आम कहे ब्लैकआउट्स ब्रोनआउट्स सर्जेस नॉइज एंड स्पाइक तो ये नॉइज कौन स्पाइक्स कौन सर्जेस कौन आपको जानिबा ड्यू टू द पावर प्रॉब्लम द कमर्शियल पावर सप्लाई इज नॉट कैपेबल ऑफ प्रोवाइडिंग क्लीन एंड
कंसिस्टेंट इलेक्ट्रिक पावर डिमांडेड बाय सेंसिटिव इक्विपमेंट। तांकर जो इक्विपमेंट लागुचे से सबो सेंसिटिव इक्विपमेंट, सेंसिटिव इक्विपमेंट ड्यू टू द पावर प्रॉब्लम, पावर रो प्रॉब्लम होबा द्वारा, विभिन्न प्रकार प्रॉब्लम देखा दवा द्वारा, पावर रो प्रॉब्लम रहवा द्वारा, द कमर्शियल पावर सप्लाई इज नॉट कैपेबल। कमर्शियल पावर सप्लाई जोटा हमें जोटा कि कमर्शियल माने हमें व्यापार करिया, वाणिज्य करिया उद्देश्य रे जो पावर को हमें व्यवहार करो जे से आउ जे कमर्शियल पावर सप्लाई इज नॉट कैपेबल, तार समिति कैपेबल न थाए, इज नॉट कैपेबल ऑफ प्रोवाइडिंग क्लीन एंड कंसिस्टेंट इलेक्ट्रिक पावर सप्लाई दैट इज डिमांडेड बाय सेंसिटिव इक्विपमेंट। तांकर जो इक्विपमेंट लागी थाए से बरी सेंसिटिव थाए एवं सेंसिटिव इक्विपमेंट डिमांड करे गुड क्लीन पावर। जो इलेक्ट्रिक पावर हमें कहूचे हेल्दी इलेक्ट्रिक पावर बा हमको क्लीन एंड कंसिस्टेंट इलेक्ट्रिक पावर दरकार, से पावर टा जोगेबा को से संभव है न थाए जोडा कि हमारा कमर्शियल पावर सप्लाई जे कि समस्त घर को पावर प्रोवाइड करुची, जे समस्त घर को पावर प्रोवाइड करुची। तो आजकल देखियो मैक्सिमम जगह रे रेजिस्टिव लोड छाड़ दियो, बेसी इंडक्टिव लोड आसुची, घरे विभिन्न लोकंकर कंप्रेसर चालुची, फैन चालुची, मोटर चालुची, ये सब होउची इंडक्टिव लोड। तो रेजिस्टिव लोड देखिवा को बहुत कम, तेनो इंडक्टिव लोड रे विभिन्न प्रकार डिस्टरबेंसेस पावर रे इंजेक्ट होउची पावर लाइन रे। तो ये सब पावर लाइन जते बेले आमे गोटे कोनोसी हेवी इक्विपमेंट बा गोटे बहुत सेंसिटिव इक्विपमेंट यूज करछो सेते बेले से डिमांड करथबो क्लीन एंड कंसिस्टेंट इलेक्ट्रिक पावर सप्लाई, बट आम से पार ना से पारने ना यही सब प्रॉब्लम आम दि जा पारना एवं प्रॉब्लम रोच। दीज डिस्टरबेंसेस हैव डिटरमिनेंट हैव डिटरमेंटल इफेक्ट ऑन द लाइफ ऑफ इक्विपमेंट एंड ऑल्सो ऑन इट्स परफॉर्मेंस। दीज डिस्टरबेंसेस ये जो डिस्टरबेंस गुड़ाक आम आसूची से डिस्टरबेंसेस हाब डिट्रिमेंटल इफेक्ट, यार डिट्रिमेंटल इफेक्ट रोचे ऑन द लाइफ ऑफ इक्विपमेंट, इक्विपमेंट लाइफ उपरे बड़ा प्रभाव पकेब, बुझिपार्च ना नहीं, ऑन द लाइफ ऑफ इक्विपमेंट तेणु एवं यार परफॉर्मेंस उपरे मध्य से प्रभाव पकेब, परफॉर्मेंस ऑल्सो ऑन इट से परफॉर्मेंस। तेणु आम कौन करुचे स्टेबलाइजर लगोचे, बहुत फ्लक्चुएसन हुए बेले बेले देखी थी वोल्टेज रो फ्लक्चुएसन, वोल्टेज बहुत मैंने डाउन हम पुणी बढ़ जाव पुणी डाउन हम पुणी बढ़ ये टाइप रो। तो आम जो जिनस लगोचे वेरी सेंसिटिव जिनस लगोचे, आम जब चिंता करवा एग्जांपल ना आम सेंसिटिव जिनस लगे एयर कंडीशनिंग, एयर कंडीशनिंग रे आमको वोल्टेज टा गोटे कन्स्टांट वोल्टेज मेंटेन हवा दरकार, बट मेंटेन न हो पारे सी तार एक परफॉर्मेंस भी लॉस करिवो एवं तार लाइफ लाइफ पीरियड जो रोज सी अधिक दिन काम करिया कथा अधिक दिन काम करि पारिवो नहीं, विभिन्न प्रकार डिस्टरबेंसेस क्रिएट हो, बुझे हो तो। सो ए जो डिस्टरबेंसेस कौन करिवो हमर डेट्रिमेंटल इफेक्ट पकेब ऑन द लाइफ ऑफ इक्विपमेंट एंड ऑल्सो ऑन इट्स परफॉर्मेंस। द अल्टीमेट डिवाइस टू ओवरकम द अबव प्रॉब्लम इज स्टेबलाइजर। ताले ए जो इते गुडी प्रॉब्लम हमें कहले ए जो प्रॉब्लम होची नॉइज स्पाइक्स सर्जी बर्नआउट ब्लैकआउट्स ए सब प्रॉब्लम को सॉल्व करिया पई बाधा को ओवरकम करिया पई हमें गुडे डिवाइस व्यवहार करले अल्टीमेट डिवाइस दैट इज वोल्टेज स्टेबलाइजर, दैट इज ए स्टेबलाइजर। ताले आम स्टेबलाइजर देखियो रेफ्रिजरेटर रे मध्य स्टेबलाइजर लागि के आसु घरे माने सेंट्रल रे मध्य घरे लगौछन स्टेबलाइजर, समस्त सब जिनस पई गोटे गोटे स्टेबलाइजर रो आवश्यकता रहउछि, काहे कि वोल्टेज जो अप डाउन रहइबो वोल्टेज फ्लक्चुएशन रहइबो सेतरे डिफरेंट प्रॉब्लम आसीबो, जो प्रॉब्लम गुड़ा डिस्टरबेंसेस जो आमर
इक्विपमेंट रो लाइफ ही कमी जीव इक्विपमेंट विभिन्न समय रे विभिन्न प्रकार रो प्रॉब्लम देखेबो खराब हेबो एवं सी तो खराब हबार कथा द्वितीय कथा होची परफॉर्मेंस मध्ये भल आसीबो नाही तेणु करे आमे ए सब जिनस को ओवरकम करिया पई ताकू सॉर्ट आउट करिया पई आमे कोन करिवा स्टेबलाइजर यूज करिया बुझेला ताले दैट इज द नीड ऑफ अ स्टेबलाइजर स्टेबलाइजर आमे एई पई व्यवहार करंती बुझेला तो देखि नेबा आमे ता उपरे गोटे वीडियो अछि दिस इज योर वोल्टेज स्टेबलाइजर दैट इज सीन इन एयर कंडीशनिंग This is your voltage stabilizer. That is a device which maintains the line voltage constant irrespective of changes in the input AC voltage. These are the home appliances that used voltage stabilizer. Nowadays, these equipments are also inbuilt voltage stabilizer. Because these equipments are compulsory require ame bartaman ra mane bartaman situation ba bartaman ra day to day life re ame kahi pariba nahi je jo power supply am ghare achi tar konosi voltage ra fluctuation ho nahi boli kai ki na eta gote general common problem he galani common problem jogu bartaman kon kara hoche na jete sabu refrigerator वॉशिंग मशीन आउ टेलीविजन बा एमती जो जते सब एयर कंडीशनिंग जते सब सेंसिटिव इक्विपमेंट अछि सेंसिटिव इक्विपमेंट रे हमें कोन करू छे इनबिल्ट स्टेबलाइजर कर दिया होछि ता भितरे मध्ये गोटे स्टेबलाइज हे कि पावर सप्लाई टा ता पाख को जीव बुझियला तनो इनबिल्ट पावर सप्लाई मध्ये वोल्टेज स्टेबलाइजर मध्ये रखा होछि ता भितरे जे कि वोल्टेज स्टेबलाइज कर के दोछ एवं किछ जगह रे संभव न हो जे जगह रे से माने सेटा बाहर रे अटैचमेंट रखाउ छी जेमिति कि एयर कंडीशनिंग रे कहबा एयर कंडीशनिंग रे ए सब संभव होवे नै तनो से बाहर रे अटैचमेंट रहे बट स्टेबलाइजर हमरो रेफ्रिजरेटर रे कहबा रेफ्रिजरेटर रे ता भीतर इनबिल्ट रहउ छी बुझियला सो दीज आर द वेरियस इक्विपमेंट दैट यूज द वोल्टेज स्टेबलाइजर विदाउट स्टेबलाइजर इमाने चली पारिबे नाही बिकॉज ऑफ दैट प्रॉब्लम ए जो प्रॉब्लम हमें देखिले ऊपर ए प्रॉब्लम पई ही स्टेबलाइजर हमें यूज करंती द कांसेप्ट ऑफ स्टेबलाइजर्स आर यूज्ड एट दैट इज कांस्टेंट वोल्टेज डिक्रीज्ड वोल्टेज हाई वोल्टेज कांसेप्ट होचे स्टेबलाइजर रो गोटे होची कांस्टेंट वोल्टेज कांसेप्ट आउट आउ जे डिक्रीज्ड वोल्टेज आउट आउ जे हाई वोल्टेज जदि माने कर हाई वोल्टेज आसीला ता भितरे तार कांसेप्ट रे से काम करिवो वोल्टेज जदि कांस्टेंट रहउची ताले तार कांसेप्ट रे से काम करिवो डिक्रीज्ड वोल्टेज रे तार कांस्टेंट रे काम करिवो तो डिफरेंट कांसेप्ट रे हमरो वोल्टेज काम करउची स्टेबलाइजर इज एन इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस व्हिच इज यूज्ड टू प्रोवाइड ए स्टेबल आउटपुट वोल्टेज एटा होची गोटे स्टेबलाइजर से मध्ये गोटे इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइस बिकॉज इट हैज अ सेंसर वोल्टेज सेंसर स्टेबलाइजर हैज अ वोल्टेज सेंसर सो इट इज कॉल्ड इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस इट हैज अ इलेक्ट्रॉनिक सर्किट इज इट हैज अ इलेक्ट्रॉनिक्स पीसीबी दैट मेंटेन द or that control the stabilizer so it is called as a electronic device which is used to provide stable output voltage it provide stable output voltage irrespective of input voltage fluctuation jete voltage fluctuation thauna kahi ki se constant voltage amako
बा स्टेबल आउटपुट वोल्टेज हमको प्रोवाइड करिबा इरिस्पेक्टिव ऑफ द इनपुट वोल्टेज फ्लक्चुएशन। जते फ्लक्चुएशन थाउ इनपुट वोल्टेज रो जते फ्लक्चुएशन जेमिति फ्लक्चुएशन थाउ से हमको कांस्टेंट स्टेबल आउटपुट वोल्टेज हमको प्रोवाइड करिबा बुझियला। तो देखिबा हमें ये जो कांसेप्ट रहउची ता ऊपर मजन दिया है जे वीडियो कांस्टेंट वोल्टेज कांसेप्ट एंड डिक्रीज्ड वोल्टेज कांसेप्ट एंड हाई वोल्टेज कांसेप्ट ये कांसेप्ट ऊपर हमें आज देखिबा कौन कांसेप्ट ता ऊपर रहइछ। This is your input line voltage and this is your output line voltage. At constant voltage, what should be done by the stabilizer? Constant voltage means the input voltage remains within usable limits. That is 210 to 240 volt. हमारा normal constant voltage 210 volt रो 240 volt. ये भी तो voltage रही ले that is usable limits. 210 रो 240 भी तो जो दी voltage रहो चे, सेटे हमारा usable. हमें सत्य के लिए हम voltage को नहीं पार किंतु ताहट बहुत कम बेसी हो गले सेटा प्रॉब्लम हुए तेणु कांस्टेंट वोल्टेज हमें मेंटेन करिया पई हमें एटा को नौ जे 210 रु 240 भितरे से दार से रेंज रे रहइबो दैट इज हमें कांस्टेंट वोल्टेज कहिबा तार इनपुट जदी ए भितरे रहउछ एवं आउटपुट तार कांस्टेंट मेंटेन हबो आउटपुट मध्य कांस्टेंट मेंटेन हबो ये होची कांसेप्ट ऑफ स्टेबलाइजर एट कांस्टेंट वोल्टेज। डिक्रीज्ड वोल्टेज दैट इज द कांसेप्ट ऑफ स्टेबलाइजर एट डिक्रीज्ड वोल्टेज। This is your input voltage, input line voltage that is decreased AC voltage, that decreased AC voltage stabilizes the voltage stabilizer to constant output line voltage. देन यार ताले इनपुट वोल्टेज थिला लो वोल्टेज एवं ताकु आमे कांसेप्ट कोन रखिले ना आमे कांस्टेंट रखिबा वोल्टेज को कांस्टेंट रखिबा जहा थिला म 210 रो 240 भितरे से रखिबो एवं यदि माने कर हाई वोल्टेज आसुची the line voltage goes as a high as a 280 volts and above then the voltage stabilizer is needed बेले बेले कौन हुए ना वोल्टेज स्टेबलाइजर बहुत सॉरी वोल्टेज इनपुट वोल्टेज हम जो आसुचे घर को से बहुत हाई हो जाए बेले बेले हाई बेले बेले लो हो जाए बेले बेले हाई हो जाए तो ये हाई वोल्टेज को मध्य कौन करिबा स्टेबलाइज करिबा एवं हमको जति के दरकार सेति के वोल्टेज हमको दबा
that is to 10 voltage to 240 voltage. हमको 210 वोल्ट रो 240 वोल्ट भितरे से हमको वोल्टेज दबो जते हाई आसुथाव किंबा लो आसुथाव तो कांसेप्ट एई भलिया रहउची कांसेप्ट रहउची केते बेले हमरो इनपुट वोल्टेज कांस्टेंट रहउची तो केते बेले डिक्रीज हो जाउची केते बेले हाई हो जाउची तो ए सब तक को मिसेगी से कोन करिवो हमको कांस्टेंट वोल्टेज 210 रो 240 भितरे वोल्टेज हमको दबो यार कांसेप्ट होची या then classification of voltage stabilizer how many types of voltage stabilizers are there that is voltage stabilizer are classified in two categories that is manual voltage stabilizer and automatic voltage stabilizer nowadays only automatic voltage stabilizers are seen in various location but in past we used manual voltage stabilizer voltage stabilizer are two types voltage stabilizer hochi di prakar ra gote kon manual voltage stabilizer aa oda hochi automatic voltage stabilizer to manual voltage stabilizer ame dekhutile agaro jo ghare byabahar karautla manual voltage stabilizer setire स्टेप अप स्टेप डाउन रहुतिला देखि पाउछ ये जो पिक्चर दिया है ये पिक्चर रहुचे मैनुअल वोल्टेज स्टेबलाइजर जुदरे के केवल ऑटोकोट वोल्टेज रो तिला तार ऑटोकोट हे जवार सिस्टम तिला माने कर अधिक वोल्टेज हे वाला संगे संगे ऑटोकोट हे जीव लो वोल्टेज ला ऑटोकोट हे जीव तो हमको कोन करयक पडियो निजे जाईगी सेठी पणे कमैबाक पडियो जदी अधिक वोल्टेज हे जाउची कमैबाक पडियो जदी कम हे जाउची ताले कमे पड़ो ये भाव में आमको बढ़ेगा कमे काम को आमको निजे पड़ूला ये किसी दिन धरी चलता ठीक माने बेले बेले कौन हुए ना टाइम नहीं कि वोल्टेज बढ़ी जाए टाइम नहीं कि वोल्टेज कमी जाए संध्या बेले वोल्टेज टी कम रही आगुरी टेलीविजन जो व्यवहार करते घर मानक टेलीविजन व्यवहार होता आगुरी टेलीविजन रे स्टेबलाइजर लगुला आगुरी हमर रेफ्रिजरेटर जो थिला रेफ्रिजरेटर रे ए टाइप रो स्टेबलाइजर व्यवहार करा होतला तो सेतिरे कोन होतला हटात माने कर वोल्टेज आसीबा आरंभ होला वोल्टेज बढीबा आरंभ होला सेते बेले धीरे धीरे वोल्टेज बढीबो सेते बेले हमहु को कोन होबना एठी ऑटोकट होबो एवं गोटे साउंड आसीबो ऑटोकट हेजिबो एवं गोटे साउंड आसीबो हम संगे संगे जाई कोन करिया ताको वोल्टेज कमैबा पोनी जते बेले हमें ठीक संध्या ही आसतु उपरोली संध्या ही आसतु बा ठीक अंधारे अंधारे आइतु सेई समय रे वोल्टेज धीरे धीरे कमीबा आरंभ हो सेते बेले मध्य ऑटोकट ऑटोकट हे जीवो एवं हमको सेते बेले वोल्टेज ठीक बढेया को पडियो ये होची मैनुअल वोल्टेज स्टेबलाइजर जोटा कि हमें निजे हाथ रे निजे हमको बढेबा कमेबा ए सब काम करिया को पड़े बुझियो लगे नै त ए भली स्टेबलाइजर हमें आगरु देखुतले जोटा को कह आउची मैनुअल स्टेबलाइजर इट इज मैनुअली ऑपरेटेड वोल्टेज स्टेबलाइजर ये जो कहूचे आम मैनुअल वोल्टेज स्टेबलाइजर दैट इज मैनुअली ऑपरेटेड यूजिंग ए मल्टी टैप ऑटो ट्रांसफार्मर एथरे जो यूज होउची कौन यूज होउची ना मल्टी टैप ऑटो ट्रांसफार्मर इधर आम यूज करूचे टैपिंग बहुत गुड़ा मल्टी टैपिंग थी एंड मल्टी पोजीशन रोटरी स्विच एवं मल्टी पोजीशन रो गोटे रोटरी स्विच देख पर जोडी जोडा छि ये होची मल्टी पोजीशन रोटरी स्विच ये जो रोटरी स्विच हम कहउचे ये रोटरी स्विच होउचे मल्टी जोडा कि मो मार्किंग करउचे 1 नंबर 1 दिस इज योर मल्टी पोजीशन रोटरी स्विच ए मल्टी पोजीशन रोटरी स्विच रे हमें कोन करिबा विभिन्न टैपिंग को स्विचिंग करा जाए विभिन्न टैपिंग को हमें स्विचिंग करिबा एवं सही हिसाब रे रिक्वायर्ड वोल्टेज हमरो ऑब्टेन करि परिबा तो ये मल्टी टैपिंग ट्रांसफार्मर रहिबो ऑटो ट्रांसफार्मर एवं अप डाउन स्टेबलाइजर्स
मैनुअल स्टेबिलाइजर विथ ऑटोकॉट थिबो एवं कंटिन्यूअसली एडजस्टेबल स्टेबिलाइजर ए टाइप रो हमें स्टेबिलाइजर सेते बेले यूज करथले सेतरे मल्टी टैपिंग रहउतला ऑटो ट्रांसफार्मर मल्टी टैपिंग रहउतला एवं हमें किछि अच्छी स्टेबिलाइजर सेतरे अप एंड डाउन बोथ करि परिबा हां ताको स्टेप अप करि परिबा स्टेप डाउन करि परिबा अप एंड डाउन जोडा कोज मैनुअल स्टेबिलाइजर विथ ऑटोकॉट मैनुअल स्टेबिलाइजर बट एदरे ऑटोकॉट रहइबो जोटा कि हटात मन कर वोल्टेज बढ़ी गला तो आम छाड़ देले से बहुत अल्प समय भितर कौन हो नष्ट तेणु आमको संगे संगे से कमे पड़ो तो ये कौन हो ना ता पाखे जे कई गोटे लोक रहा दरकार जाए कंटिन्यूसली अपरेट कर कंटिन्यूसली एडजस्टेबल कंटिन्यूसली एडजस्टेबल आमको एडजस्ट करने को पड़ो ये हूँ मैनुअल स्टेबिलाइजर र इति सब काम तेणु ये सब काम को आम निजे करेणु आम कौन कले ना से जगह ऑटो वोल्टेज स्टेबिलाइजर ऑटो स्टेबिलाइजर आम व्यवहार कले बुझे कि नहीं देख ये मल्टी टैप ऑटो ट्रांसफार्मर स्टेबिलाइजर इट इज मैनुअली ऑपरेटेड वोल्टेज स्टेबिलाइजर यूजिंग ए मल्टी टैप ऑटो ट्रांसफार्मर आम मल्टी टैप ऑटो ट्रांसफार्मर ये यूज करुचे एंड ए मल्टी पोजिशन रोटरी स्विच एवं से मल्टी टैप को आम स्विचिंग करने मल्टी पोजिशन रोटरी स्विच आम यूज करे ये हूँ रोता डिफरेन्ट पार्टस मल्टी टैप ऑटो ट्रांसफार्मर एंड मल्टी पोजिशन रोटरी स्विच दिस कैन बी यूज टू मेन्टेन आउटपुट वोल्टेज नियर अबाउट 230 वोल्ट नियर अबाउट 230 वोल्ट मेन्टेन करने सब जिनस को यूज करुचे This can be used to maintain output voltage near about 230 volt when the input voltage varies from 280 volt to 170 volt. High voltage ro jetebale high voltage hejibo ame taku setebale step down kariba. E jo off and down stabilizer diya aichi setebale setre kon karajibo na ame taku down kariba step down kariba then step down re se kaam kariba. Kameiba voltage ko. Adhika audule voltage ko kameiba. तो इनपुट वोल्टेज तार वैरी कर 170 रु नहीं कि 280 वोल्ट पर्यंत वैरी कर बट आउटपुट वोल्टेज को आम निजे मेंटेन करवा 230 वोल्ट रे मेंटेन आउटपुट वोल्टेज नियर अबाउट 230 वोल्ट ये हूँ मल्टी टैप ऑटो ट्रांसफार्मर स्टेबिलाइजर ऑफ डाउन स्टेबिलाइजर टू मेक मोर एफिशिएंट यूज ऑफ द टैप्स ऑन एन ऑटो ट्रांसफार्मर मोस्ट कमर्शियली अवेलेबल वोल्टेज स्टेबिलाइजर्स यूज एन एडिशनल टगल स्विच से हमें एडिशनल टगल स्विच यूज करुचे जो थे कि हमें चाहिबा स्टेप अप आउ स्टेप डाउन करि परिबा टू चेंज द सर्किट कॉन्फिगरेशन से सर्किट कॉन्फिगरेशन चेंज हुए फ्रॉम स्टेप अप टू स्टेप डाउन स्टेप अप रु स्टेप डाउन को चेंज हो जाए एंड वाइस वर्सा एवं स्टेप डाउन रो स्टेप अप मध्यम करी परिवा जहां चाहिबा से करी परिवा स्टेप अप करिवा स्टेप अप करी परिवा स्टेप डाउन करे पई चाहिबा स्टेप डाउन करी परिवा जदी माने कर हाई वोल्टेज आसु छे दैट इज हमें जो कोजे 280 वोल्ट हाई वोल्टेज आसु छे ताले हमें दरकार पड़िवा स्टेप डाउन करिवार स्टेप डाउन करया दरकार पड़िवा जदी हमको वोल्टेज लो आसु छे 170 वोल्ट आसु छे 170 रो 230 वोल्ट भीतर आसी ताले हमको स्टेप अप करिया पड़ियो तनो अकॉर्डिंग टू इनपुट वोल्टेज वी हैव टू डिसाइड दैट इज स्टेप अप और स्टेप डाउन स्टेप अप रे रहइबो बा स्टेप डाउन रे रहइबो हमको डिसाइड करिया पड़ियो तनो ए टाइप रो वोल्टेज स्टेबलाइजर मध्य आसी ये होजे मैनुअल स्टेबलाइजर विथ ऑटो कट Drawback is the manually operated stabilizers are they need constant attention. Hello, यार गोटे drawback होचे भाई यार गोटे negative point होचे manually operated stabilizers जो माने जत्ते सब होचे manually operated stabilizers are need
कौन नीड करिए कांस्टेंट अटेंशन सेठी निश्चित गोटे लोक जगी रहिबा तेणु तांकर कोनोसी प्रोटेक्शन नथिला बा प्रोटेक्शन अगेंस्ट रे आमे प्रोटेक्शन लाइन वोल्टेज को चेंज करे पे ड्रॉप आमे कौन व्यवहार कले सेठी ऑटो कोट व्यवहार कले जे कांस्टेंट जने लोक सेठी आउ जगिबा एवं ताकु संगे संगे तार चेंज करिवा ताकु एडजस्ट करिवा संभव नुहे बुझौ जे कि नै हटात माने कर वोल्टेज बढी गला के पाखरे जे नथिबो ताले वोल्टेज बढी जाय कि संगे संगे से कोन हबो पड़ी जीव बुझे ना नहीं से नष्ट कर दबो जिनस को नष्ट कर दबो हटात वोल्टेज बढ़ी जीव तेणी करी कौन कराला से जगार आम कौन कर प्रोटेक्शन आम कौन लगे लाइन वोल्टेज रो चेंजेस रे प्रोटेक्शन को आम देखिले जे एभलिया चेंजेस आसिले लोड जो रहउची लोड मध्य नष्ट होई जीव लोड रो प्रोटेक्शन पई आम कौन करिवा कैन बी ओवरकमड बाय मैनुअल स्टेबिलाइजर विथ ऑटोकोट मैनुअल स्टेबिलाइजर तापर आमर लागिला वोल्टेज हटात बढ़ी गला ऑटो कट ऑटोमेटिक कट करियो लोड को आउ सप्लाई दबनी ऑटो कट हे जीवा से सिस्टम रहिला तो ये धीरे धीरे सब चेंजेस आसीसी हां तापर आसी की पहुंचला ऑटोमेटिक स्टेबलाइजर देन कंटीन्यूअसली एडजस्टेबल स्टेबलाइजर जो कहूचे ए वोल्टेज स्टेबलाइजर यूजिंग ए टैप्ड ट्रांसफार्मर कैन चेंज द आउटपुट वोल्टेज इन स्टेप्स ओनली आमे कौन करुचे रोटरी स्विच रखीचे रोटरी स्विच रे आमे प्रत्येक स्टेप रे आमे ताको चेंज करुचे हेंस इट इज नॉट पॉसिबल टू सेट द आउटपुट टू एग्जैक्टली 230 वोल्ट आमे 230 वोल्ट रे एग्जैक्टली 230 वोल्ट रे ताको आमे रखी पार नथवा निश्चित भाव रे प्लस और माइनस 5% रे वोल्टेज एपर सेपर रहउतिबो इट कैन बी बेस्ट जोटा कि प्लस माइनस 5% विदिन प्लस माइनस 5% रही है बेस्ट तेणु यहाँ मानने बेले बेले संभव हुए ना हाँ इट इज नॉट पॉसिबल टू सेट द आउटपुट टू एक्जाक्टली 230 वोल्ट 230 वोल्ट तेणु वोल्टेज स्टेबिलाइजर यूजिंग टैप्ड ट्रांसफार्मर कैन चेंज द आउटपुट वोल्टेज तो ये जो आउटपुट वोल्टेज क्या कह आउटपुट वोल्टेज को आम मेंटेन करवा टे प्रॉब्लम होता है देखो 230 रे एक्जाक्टली 230 रे मेंटेन करवा प्रॉब्लम होता है बुझेगा तेणु कंटिन्यूस एडजस्टेबल यार दरकार पड़ता है वोल्टेज स्टेबिलाइजर यूजिंग ए टैप ट्रांसफार्मर कैन चेंज द आउटपुट वोल्टेज इन स्टेप्स ओनली प्रत्येक स्टेप्स चेंज कर गोटे आम रोटरी स्विच रही रोटरी स्विच मध्यम आम कौन कर ताको विभिन्न टैपिंग को टैप्ड ट्रांसफार्मर विभिन्न टैपिंग को हमें करंट सप्लाई दबा जहाँ फल हमको गोटे रिक्वायर्ड वोल्टेज मिल पार तो देखिए हमें जो वोल्टेज कहचे स्टेबिलाइजर कहचे जोटा कि मैनुअल वोल्टेज स्टेबिलाइजर ताको थोड़े देखी ना कौ टाइप रखा को आगुरी आम या टेलीविजन रे व्यवहार कराला टेलीविजन जो बड़े लो वोल्टेज रे चल नथला सेते बेले वोल्टेज लो हो गले चलिबो नाही तनो सेते बेले आमे गोटे स्टेबलाइजर लगौतले लेट अस कंसीडर टेलीविजन मैनुअल वोल्टेज स्टेबलाइजर वोल्टेज वेरिएंट इनपुट एसी सोर्स केबल द मैनुअल वोल्टेज स्टेबलाइजर आर ऑपरेटेड बाय यूजिंग मल्टी टैप ऑटो ट्रांसफार्मर एंड तैया भीतर आमे मल्टी टैप ऑटो ट्रांसफार्मर यूज करूचे एवं मल्टी पोजिशन रोटरी स्विच देखी पार ये गोटे रोटरी स्विच अच्छी ये हूँ मल्टी पोजिशन आर पोजिशन वन रु नहीं कि 8, 9, 10 एमती पोजिशन रही है तो ये रोटरी स्विच जो रही ये रोटरी स्विच आम तर जो ऑटो ट्रांसफार्मर रोचे मल्टी टैप ऑटो ट्रांसफार्मर से जितना मल्टी टैप जो कहे टैपिंग जितना थी से आम आर पोजिशन रोटरी पोजिशन रहा दरकार से पोजिशन आम वोल्टेज को सही हिसाब से सेट कर पारा तो ये हूँ तुम मैनुअल वोल्टेज स्टेबिलाइजर नेक्स्ट क्लास रे डिस्कशन करिबा ऑटोमेटिक वोल्टेज स्टेबिलाइजर मैनुअल वोल्टेज स्टेबिलाइजर आज डिस्कशन कले नेक्स्ट डे
आमे ऑटोमेटिक वोल्टेज स्टेबलाइजर उपरे डिस्कशन करिबा जे ऑटोमेटिक वोल्टेज स्टेबलाइजर कौन ता भितरे कौन सब रहिछे केमिति से ऑटोमेटिक काम कर जोडा कि वर्तमान प्राय लोकों को घरे ऑटोमेटिक वोल्टेज स्टेबलाइजर समस्त घर पाखरे रहितिबो निश्चित भाव रे। तो आज टॉपिक को एटी रखिया पुणी नेक्स्ट क्लास रे नेक्स्ट टॉपिक रे समस्त सहित साक्षात हो।